एक बार सूखा से सारे जानवर मर रहे होते हैं। तोता सबकी जान बचाने की सोचता है। तोता को एक टूटा हुआ बस दिखाई देता है। तोता को बस के पास एक फावड़ा मिलता है। तोता बिना समय गंवाए एक नाली खोदने लगता। नाली खोदते खोदते तोता एक पहाड़ की ओर बढ़ता जाता है। पहाड़ के पास तोता एक गड्ढा खोदता है और गड्ढे से बहुत सारा पानी निकलने लगता है। अब पानी नाली के रास्ते सूखे जंगल में जाने लगता है। अब सारे जानवर पानी पीते हैं और अपनी जान बचा लेते हैं। कुछ ही दिनों में सारा जंगल हरा भरा हो जाता है। लेकिन इस तोता के लिए किसी ने एक लाइक सब्सक्राइब भी ना किया।